सूरज की रोशनी हल्की हो रही है। दरख्तों की टहनियों पर परिंदे बैठे हैं। कुछ परिंदे परेशान नजर आ रहे हैं क्योंकि खाने पीने की चीजें कम हो चुकी हैं। टॉनी चिड़िया चुनू को समझाते हुए, देखो चुनो, हमेशा जरूरत से पहले तैयारी करनी चाहिए। मैंने तुम्हें पहले ही बताया था कि खुराक बचाना जरूरी है। चुनो मासूमियत से, लेकिन मम्मा, हमें क्यों फिक्र करनी पड़े? जंगल में तो हमेशा कुछ न कुछ मिल ही जाता है। कालो कौवा दौर से सुनकर हंसते हाँ हुए, हाँ, बिल्कुल ठीक कहा। चुनो, मैं भी यही कहता हूँ, जो भी मिले मजे से खाओ, कल की फिक्र छोड़ो। कोकी गुस्से से, कालो ऐसी बातें मत करो, बच्चों को गलत सबक मत दो। मानो मासूमियत से, अबू, हमारे पास खाने के लिए कुछ नहीं, हमें क्या करना चाहिए? कालू कौवा आहिस्ता आवाज में, हाँ, अब सोच रहा हूँ कि शायद मुझे भी कुछ बचाकर रखना चाहिए था, मगर अभी भी एक हल है। कोकी शक भरी नजरों से, कॉकी, शक भर किया मतलब कहीं तुम कोई चालाकी तो नहीं करने वाले? रात हो चुकी है। टोनी और चुनू अपने घोंसले में सो रहे हैं। कालो दब्बे पांव आकर टोनी के जखीरे के पास पहुंचता है। कालू कौवा आहिस्ता आवाज में, बस थोड़े से दाने ले लेता हूँ, किसी को क्या फर्क पड़ेगा? मुझे और मेरे बच्चे को तो भूख लगी है ना। चुनू की आंख खुल जाती है। वो फौरन माँ को जगाती है। चुनू धीमी आवाज में, अम्मा, अम्मा, देखो कालू चोरी कर रहा है। टोनी चिड़िया सख्ती से, कालो, ये क्या कर रहे हो? तुम्हें शर्म आनी चाहिए।